नमस्ते दोस्तों, मिठुन मोबाइल टेक्नोलॉजी में आप लोग का हार्दिक शुभकामना। आज एक मैं नया टॉपिक लेकर आया हूँ। इसमें पोको का C3 बोर्ड था। सबसे पहले इसका लाइट प्रॉब्लम था, मैंने लाइट का इसका जंपर बना के लगा दिया तो हो गया। तो इसमें प्रॉब्लम ये आ रहा था, इसका साउंड फाट के आ रहा था, पूरा साउंड नहीं आ रहा था। इस जो मोबाइल है, इस मोबाइल का साउंड मतलब फाट के आ रहा था। तो इसमें मैंने ये काम किया है, देखिए साउंड जब नहीं आता है तो इस टाइम आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहले आपको कॉल टेस्टिंग करना चाहिए। इसमें इधर में जो आपका टीपी होता है, टीपी में कॉल टेस्टिंग करना है। इसमें आपको रीडिंग आना चाहिए 500 से 350 से ऊपर, मतलब रीडिंग आना चाहिए दोनों टीपी पे। उसके बाद अगर फिर आप क्या करना है, बॉक्स मतलब कुछ साउंड मतलब कुछ बजा के यहाँ पे इसका वोल्टेज देखना है। वोल्टेज कितना आ रहा है, 2.8, या तो वोल्टेज कुछ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। वोल्टेज आ रहा है तो साउंड मेरे वोल्टेज भी आ रहा था, साउंड भी मेरा फाट के आ रहा था, ची कैसे फाट के आ रहा था। तो उस टाइम मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने ये जो ऑडियो आईसी लगा हुआ है इसमें, ये वाला आईसी मैंने सेंस किया है। सबसे पहले मैंने ये जो कॉल है दोनों को मैंने देखा सही है, तो भी मैंने इसको सेंस किया, नहीं हुआ। तो फिर मैंने जो इसमें 2 कैपेसिटर होता है, मतलब बूट कैपेसिटर जैसे होता है ना, दोनों साइड में रीडिंग आता है। तो इसे कैपेसिटर भी सही एक आईसी से आ रहा था, इस आईसी से। ये मीडियाटेक का 6357 CRV है, 6357 CRV है। तो इसमें सारे कंडीशन इसमें क्या है ना, इसका आईसी मैंने सेंस कर दिया। ये जो ऑडियो आईसी है, ये आपको ये ऑडियो आईसी दिखाई दे रहा है, इसमें ये आईसी को मैंने सेंस कर दिया। सेंस करने के बाद भी मेरे ये सॉल्यूशन नहीं हुआ है। तो फिर मैंने क्या किया, ये जो आपका पावर आईसी है, ये पावर आईसी को मैंने रिवल किया। 6357 CRV जो है, इसको मैंने रिवल किया, ठीक है ना। ये आईसी को मैंने रिवल किया है। तो ये मैंने जंपर इसलिए लगा हुआ है, इसका लाइट सेक्शन का ये दर में जो जिसका मोबाइल था उसने तोड़ दिया है यहाँ पे, तो इसके मैंने लाइट से ये लाइट बनाया है, जंपर से ये काट भी इसको। तो उस टाइम देखिए प्रॉब्लम यही है, इसको मैंने रिवॉल्व किया ये आईसी, तो मेरा ये साउंड अभी मतलब पूरा फुल साउंड बज रहा है। डांगी जैसा देखिए इसमें साउंड दिखना, अभी साउंड आएगा इसका साउंड। देखिए इसमें साउंड नहीं आ रहा था, तो अभी देखिए फुल साउंड आ जाएगा। मैं आपको वो बजा के दिखाता हूँ, पूरा फुल साउंड। देखिए पहले साउंड इसके फाट के आ रहा था, और अभी साउंड फुल आ रहा है। तो ये आईसी रिवॉल्व करने के बाद ये सही हो गया है। तो कभी भी आपको इस तरह से प्रॉब्लम आए, सबसे पहले आप इस तरह से डायरेक्टली वो आईसी नहीं सेंस करना, आईसी बाद में सेंस करना। पावर आईसी सबसे मतलब सेंस नहीं किया मैंने, रिवॉल्व किया है, ठीक है ना। ये देखिए फुल साउंड है, ओके। इसमें मोबाइल थोड़ा वाटर डैमेज था, तो इसलिए ऐसा प्रॉब्लम आया, ठीक है। तो इस वीडियो को आप लोग ज़रूर देखना, और भी ढेर सारा प्यार देना, तो आप लोग को और भी आपको वीडियो मिलेगा। तो आप लोग लाइक और सब्सक्राइब करने के मत भूलिए। थैंक यू सो मच।